सो गाइस, कुछ देर पहले अमेजोन वालों ने मुझे एक डब्बा फेंक के दिया है, तो आज मैं उसकी ओपनिंग करूँगा। चलो, अपने तेज़ नुकीले नाखूनों से मैं इसे ओपन करूँगा। ओपन हो गया गाइस। वो गाइस, मेरी नई रिमोट कंट्रोल कार आ गई है। ये रही मेरी नई रिमोट कंट्रोल कार और ये उसका रिमोट कंट्रोल। तो अभी ये डब्बे को हम फेंक देते हैं। फेंक दिया। चलो अभी इसकी टेस्ट इसको चालू कर देता हूँ मैं। चालू हो गई है गाइस। इसकी टेस्टिंग कर देते हैं अभी अच्छे से चल रही है या नहीं। चार्जिंग वाली है, मस्त चल रही है गाइस। एक मिनट, ये देखो, इसकी जो लाइट जलती है ना, एकदम मस्त है। मैं नई वीडियो डालूंगा और मैं उसका पूरा टॉय कलेक्शन डालूंगा। तो तब तक के लिए